डायरेक्टली यू कैन टेक दीज एज सी, डायरेक्टली यू कैन टेक दीज एज सी, गॉट इट? सो नाउ सी एन सी ए बी प्लस अल्फा सी ए एस. प्रॉब्लम्स ऑन दिस वन आई ऑलरेडी सॉल्व. वट एवर यू विल गेट, दिस इज अल्टीमेट लोड. इफ यू वॉन्ट सेफ लोड, यू डिवाइड बाई फैक्टर ऑफ सेफ्टी, यू विल गेट इट, यू विल गेट इट. और एमसीक्यूज में डेफिनेट पूछने वाला है, गेट एग्जाम में भी पूछने वाला है, क्योंकि ये छोटा सा फॉर्मूला है, इसमें सिर्फ वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना है. तो दिस इज बिकॉज ऑफ क्लेज एंड बेरिंग रेजिस्टेंस, एंड दिस इज बिकॉज ऑफ फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस. एनसी मीन्स यू नो बेरिंग कैपेसिटी फैक्टर, एंड द वैल्यू ऑफ एनसी इज 9, फिक्स्ड वन. रिमेंबर, इफ इट इज नॉट गिवन इन द एग्जामिनेशन, देन यू शुड ऑल्सो रिमेंबर इट. द वैल्यू ऑफ एनसी इज 9 when it is, the value of base 9 when it is circular or square. AB is pi by 4 d square for cylindrical, AS is pi dl, alpha is 0.7, 0.8, 0.9, like this adhesion factor given to you, and C is also given to you. Sometimes instead of C, unconfined compression strength is given. Sometimes, in place of C, QF is given, then C is equal to QF by 2. C is equal to QF by 2. So use this formula and solve the problems which I did already. This I will share with you. All the things are there. You have to substitute it. So this is all about a design of pile in clays. What we did now is design of pile in clays. Design of pile in clays. After doing design of pile in clays, knowing about it, now we shall move to a design of pile in design of pile in what you call sand or granular soil. So total ultimate bearing capacity is given by ultimate point or end bearing resistance plus frictional resistance, same as we did in clay. यहाँ पर भी वही है. और suppose करो end bearing resistance इससे बहुत ज्यादा है, उस pile को बोलते हैं end bearing pile. अगर से QUS इससे बहुत ज्यादा है, then it is called frictional pile. It is called frictional piles. Okay, QPU is greater than QF, this is end bearing pile. QF is greater than QPU, it is called friction pile. And QU is equal to sum of these two. Sometimes weight is subtracted when you have been asked to consider the weight of the pile while doing the design. If weight of the pile is asked to you. Okay, now as I told you, so this is the pile, this is the load coming on it, QU, that is ultimate bearing capacity, you have to find it. So at the bottom, the resistance is there, this is end bearing resistance, and at the sides, it is frictional resistance or frictional resistance. This end bearing resistance is also called as tip resistance, Got it? So, how to find this one problems I gave you. Once again, I repeat that problem. After that, I will ask you to do one. Shortly, one more, two problems we will do. Then we will go with water table. Then we consider critical length. And then we consider layer. So, ye sab aaj main khatam karne wala hu. So, in detail, this is very important. So, please go through this. Now, this is the question. A 15 meter long 300 mm diameter pile is there. Length of the pile is 15 meter. Please, aapko malum bhi hai to ek bar aur achhi tarah dekho. Diameter is 0.3. Driven in a uniform sand. Sand means granular soil. First, you have to design. Before designing, you have to decide whether the soil is sand or clay. This is sand. Phi dash is equal to 40. A 15 meter long 300 mm diameter pile was driven in a uniform sand. Phi dash is equal to 40. The water table is at great depth. Average unit weight of the soil is 19 kilonewton per meter cube. Gamma is equal to 19 kilometer. Safe load nikalo bol raha. Factor of safety is 2.5. Aisa nikalna ek bar aur main achhi tarah batata hu. Clay ka to main aapko bataya. जितना फॉर्मूला है उतना याद रखो. और यहां पर आ जाओ, यहां पर भी बेसिक कॉन्सेप्ट वही है, QUP plus QUS. QUP means the end bearing resistance. QUS means frictional resistance. समझ में आ रहा आपको? So now QUP कैसा निकालना? QUP is equal to
बार इंटू एन क्यू, क्यू बार की जगह आप लिख सकते हैं गामा डी, गामा डी एन क्यू. कहां से आया गामा डी एन क्यू आप पूछेंगे, सर आप डायरेक्टली फॉर्मूले में गामा डी एन क्यू कैसे लिए, तो यहां पर मैं बताता हूं आपको. फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस बेयरिंग कैपेसिटी का फॉर्मूला क्या था, हम लोग तेजगिस का डिराइव करे थे, सी एन सी प्लस गामा डी एन क्यू प्लस 0.5 गामा बी एन गामा. ये 0.4 बनता अगर से स्क्वायर है, 0.3 बनता अगर से सर्कुलर है, लेकिन ये ग्रेनुलर सॉइल है इसलिए कोहेजन जीरो है. कोहेजन जीरो रहने से पहला टर्म चले जाता और लास्ट टर्म बहुत कम रहता कंपेयरिंग टू दिस, देयरफॉर दिस इज नेग्लेक्टेड. सो व्हाट इज द टर्म लेफ्ट नाउ फॉर एंड बेयरिंग रेजिस्टेंस, गामा डी एन क्यू. सो दैट ओनली आई एम टेकिंग हियर, गामा डी एन क्यू इंटू ए बी. अच्छा ए बी कैसा देते हैं बॉटम में, इट इज गिवन बाय पाई बाय 4 डी स्क्वायर. तो ये हो गया आपका पहला पार्ट, कैसा निकालना, गामा डी एन क्यू इंटू पाई बाय 4 डी स्क्वायर. ये हुआ एंड बेयरिंग रेजिस्टेंस. अच्छा फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस कैसा निकालेंगे, फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस का फॉर्मूला है एफ एस इंटू ए एस. एफ एस कैसा, ए एस कैसा निकालते, पाई इंटू डी इंटू एल. ए एस इज गिवन बाय पाई इंटू डी इंटू एल. एफ एस कैसा निकालते, एफ एस इज गिवन बाय सिग्मा एवरेज इंटू के इंटू टैन डेल्टा. डेल्टा कैसा, 0.75 ऑफ 5. K, coefficient of earth pressure will be given to you. Sigma average, आप डायग्राम बनाओ, डायग्राम देख के उसका एवरेज निकालो. So this is all about the formula. Please यहाँ पर किसी को कोई problem है तो पूछ सकते. मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, कुछ चीजें syllabus completion, exam pass होना entirely अलग है और कुछ सीखना अलग है. तो ये concept design आप सीखो और हो सके तो मैं आपको कुछ videos बताता हूँ pile foundation कैसा करते, लेकिन मैं नहीं भी बताया तो आप YouTube में जाओ और पाइल फाउंडेशन ड्राइविंग बोल के क्लिक करो, आपको इतने पाइल कैसा रहता आप देख के आप परेशान होते, पाइल कितने बड़े बड़े रहते और कैसा इंस्टॉल करते, डायनामिक फॉर्मूला क्या रहता वहां पर, सिंगल एक्टिव पाइल क्या है, डायनामिक फॉर्मूले कैसे रहते, आप हर चीज देखने से वहां पर मालूम होता. और कभी टाइम मिला तो मैं आपको यहाँ पर शेयर करता हूँ वीडियो, वो यूट्यूब में जाके शेयर कर सकते, आप खुद भी देख सकते. इतने क्रिकेटर्स को हीरो हीरोइंस को देखने से अच्छा है, बेहतर है आप देखो उसमें, तो आपको पाइल्स का आइडिया आ जाता. ओके सो नाउ एंड बेयरिंग रेजिस्टेंस के बाद अब आए हम फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस पे. सो एफएस इनटू एएस, एएस इज गिवन बाय पाई डीएल और एफएस इज गिवन बाय सिग्मा एवरेज इनटू के इनटू टैन डेल्टा. ये सब कैसा निकालना मैं यहां पर बताता हूं. और यहां याद रखो ये जो प्रॉब्लम मैं कर रहा हूं फिलहाल, इसमें ना ही वाटर टेबल कंसिडर किया मैं, ना ही क्रिटिकल लेंथ कंसिडर किया. इस बात को नोट करके चलो, ये क्रिटिकल लेंथ क्या है और ये वाटर टेबल क्या है मैं आगे के प्रॉब्लम्स में बताऊंगा आपको. तो दिस इज द सिंपल प्रॉब्लम, नाइदर आई हैव कंसीडर्ड क्रिटिकल लेंथ कॉन्सेप्ट हियर, नाइदर आई हैव टेकन द वाटर टेबल कंसीडरेशन, बिकॉज वाटर टेबल इज फार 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 अवे एट अ ग्रेटर डेप्थ, इट इज एट अ ग्रेटर डेप्थ. ओके सो क्यू यू इज इक्वल टू क्यू यू पी प्लस क्यू ए यू एस, तो उसमें से ये मालूम होगा आपको, ये सभी मालूम हो गया. अब हम एक एक चीजें निकालेंगे. L by D is 50, इसका कोई यहाँ पर उतना इंपॉर्टेंस नहीं. NQ is 130 given to you. Delta is 0.755, तो 40 है. 0.75 into 5 is delta is 30 degree. सबसे पहले without considering the critical length, तो प्रेशर डायग्राम बनाएंगे. टॉप में जीरो रहता, बॉटम में गामा इंटू डी, गामा इज 19, डी इज 15, क्योंकि 15 लेंथ है इसका पाइल का. बॉटम में जो सरचार्ज रहता है 285 है. ये कैसा आया, 19 into 15. तो टॉप में जीरो और बॉटम में सरचार्ज कितना है, सिग्मा 285. सबसे पहले हम निकालेंगे एंड बेयरिंग रेजिस्टेंस. एंड बेयरिंग रेजिस्टेंस के लिए स्मॉल क्यूपी होना, स्मॉल क्यूपी इज गिवन बाय गामा डी एन क्यू. गामा इंटू डी इज 285 इंटू 130 इंटू एन क्यू. 285 इज द गामा, एन क्यू इज 130. सो दिस इज 285 इंटू 130, it is 37050. And AB area is given by pi by 4 d square, pi by 4 into 0.3 square, 0.071. So QPU is equal to this value into this one, that is gamma d NQ into AB. Gamma d into NQ यहाँ पर आया, AB यहाँ पर आया, इन सब को multiply करो, you will get the first equation. Please, if you have any doubts for calculating end bearing resistance, you can ask. यहाँ तक हुआ. If you have any doubts, you can ask. कुछ डाउट है तो पूछा. एंड वन मोर नोटिस इज देयर, तो कल जो दोपहर में, कल सुबह का क्लास मैं लूंगा 10 to 12 एंड फ्रॉम 1 to 3
A special guest lecture is there. Please, please, please don't miss it. जो आपके दोस्त absent है उनको भी बोलो, मेरा एक स्टूडेंट है, मेरा कलीग है, स्टूडेंट है, फ्रेंड है, सब है, राम पंत बोल के, अर्लियर उसका भी पीएचडी अब खत्म होने को है, अर्लियर वी वेर टीचर्स इन द सेम कॉलेज बट नाउ आई जॉइंड हियर एंड ही लेफ्ट द कॉलेज एंड ही इज इन अल्ट्राटेक सीमेंट एज रिसर्च लैब हेड. ही इज वेरी वेरी परफेक्ट इन कॉन्क्रीट एंड स्टील स्ट्रक्चर्स, हैविंग ह्यूज एक्सपीरियंस. तो कल मैं आपके लिए गंट्री गर्डर्स कैसा डिजाइन करना उस टॉपिक के ऊपर आपको डिटेल में बताएगा हो. कल दोपहर में 1 से 3 तक, प्लीज डोंट मिस इट. अगर से आपको अच्छा लगा तो हम फिर उसके पास बेसिक स्टील और बेसिक आरसीसी, प्रिस्टेस कॉन्क्रीट, ऐसे कौन से भी टॉपिक के गेस्ट लेक्चर रखेंगे. इट ऑल डिपेंड्स ऑन यूर इंटरेस्ट. ऐसे आप 20-25 लोग आए तो किसको भी इंटरेस्ट नहीं आता, कोई भी नहीं पढ़ाता. मुझे बोलते सैलरी लेना है इसीलिए पढ़ा रहा हूं, कोई दूसरा नहीं पढ़ाता. यू शो द इंटरेस्ट और सब्जेक्ट कॉन्सेप्ट सीखने की कोशिश करो. तो कल हम अरेंज करेंगे 1 से लेके 3 तक. आप इंटरेस्ट बताएं तो इसके बाद मेरा एक और एक स्टूडेंट है और रिसेंटली टू इयर्स बैक ही हैज क्लियर्ड आईएएस एग्जाम विद गुड रैंक एंड नाउ ही इज वर्किंग इन चेन्नई रेलवेज, कासन ऑफिसर है इंडियन रेलवेज में. तो आईएएस एग्जाम वो गेट भी क्रैक कराता, आईएएस कराता, आईआईटी से एमटेक भी किया. तो उसका भी हम लोग एक गेस्ट लेक्चर रखेंगे एक दिन, हाउ टू प्रिपेयर ऑल दिस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, क्या क्या रहता. हाँ, आप कुछ भी कन्वर्सेशन कर सकते हैं, डाउट पूछ सकते हैं. उसको भी मैं रिक्वेस्ट किया हूँ ऑलरेडी, ही इज ऑल्सो रेडी. उसको भी मैं आपको लेकर आऊंगा. इट ऑल डिपेंड्स ऑन यूर इंटरेस्ट. उसके बाद एमपीएससी एग्जाम लिख के, मेरा एक सीनियर है, ही वॉज माई टीचर ऑल्सो, वो अब रिटायर हो चुका है, एक्सिक्यूटिव इंजीनियर इन महाराष्ट्र पीडब्ल्यूडी. सो ही इज ऑल्सो इंटरेस्टेड. उसका भी एक दिन गेस्ट लेक्चर मैं आई विल अरेंज. तो अगर से आप इंटरेस्ट बताए किसी, कोई भी बाहर से आए वालों का सुनने, तो इट विल फॉर बेनिफिट फॉर यू पीपल ओनली, इट इज अप टू यू ओनली. सो टुमारो आई एम अरेंजिंग द स्टील. आप किसी भी सीनियर्स को यू कैन आस्क, स्टील स्ट्रक्चर लास्ट टाइम कितना अच्छा पढ़ाया, बच्चे बार बार बुला रहे थे उसको. तो स्टील स्ट्रक्चर कल मैं गैंट्री गार्डर चैप्टर पढ़ा रहे सर 1, 2, 3. सो प्लीज प्लीज डोंट मिस इट एंड टेल ऑल यूर फ्रेंड्स ऑल्सो हु आर अब्सेंट. ओके, कभी कभी क्या होता है, आप क्या समझते मालूम है, खुद को बहुत हीरो समझते, हम खुद पढ़ेंगे, खुद पास होंगे, खुद हमारा रिजल्ट अच्छा आ रहा है, सरों की क्या जरूरत है, टीचरों की क्या जरूरत है. ऐसा नहीं होता. कभी कभी राइट डायरेक्शन, एक चीज भी टीचर कैसा भी रहने दो, एक थोड़ी सी चीज भी आपको बताए ना, दैट विल बी मोर बेनिफिशियल. और ऐसा कौन सा आप 24 घंटे पढ़ने वाले हैं, चुप टाइम वेस्ट करते बैठते. ओके, सो प्लीज अटेंड टुमारोज क्लास. नाउ कमिंग हियर टू द फर्स्ट पार्ट इज ओवर नाउ, दैट इज एंड बेरिंग रेजिस्टेंस इज 2631 किलो न्यूटन. एंड बेरिंग रेजिस्टेंस इज 2631 किलो न्यूटन. अब हम निकालेंगे फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस. आई एम गोइंग लिटिल बिट स्लो, लेकिन मुझे कोई सिलेबस कंप्लीट करने की गड़बड़ नहीं है. मैं पाइल एक पहले भी बोला था आपको, डिजाइन पाइल सिंगल और ग्रुप, डिजाइन डिटेल में करेंगे, इसके बाद शीट पाइल वॉल, थोड़ा बहुत स्टेबिलिटी के एक दो टॉपिक डिटेल में करेंगे, बाकी का सब मैं एक एक दो दो चार चार दिन में भी खत्म कर सकता हूँ. सिलेबस थ्योरी खत्म करना कोई बड़ी बात नहीं. ओके, सो नाउ एफएस, एफएस कैसा निकालना. एफएस इज इक्वल टू सिग्मा एवरेज इंटू के इंटू टैन डेल्टा. सिग्मा एवरेज इंटू के इंटू टैन डेल्टा. सिग्मा एवरेज मतलब क्या है, देखिए प्रेशर डायग्राम आप बनाए, यहाँ पर सरचार्ज यहाँ 0 है, यहाँ 285 है, इसका एवरेज बनता 0 + 285/2. Whatever the surcharge acting at the center is given by 0 + 285/2. So 0 + 285/2 into value of k is 2. Value of k is 2 into tan 30. Delta is equal to 0.7.